अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी टिप्स विद ऐशा। आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर अब आपके साथ या आपके घर में किसी के साथ खराटों का मसला है, रात को सोते हुए खराटे लेते हैं तो साथ वाला बंदा बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होता है, तो आपने करना क्या, आपने नीम गर्म ग्लास पानी का ले लेना है। ठीक है, उसके अंदर जो है आप थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, कम से कम 1 टीस्पून जो है आप नमक ऐड करेंगे। और पानी को मैं अक्सर अच्छे तरीके से नमक को मिक्स करने के बाद आपने उस पानी से गरारे करने हैं। डेली रात को सोते हुए आप गरारे करके सोएंगे तो आपके खराटों का मसला है जो काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा।